अरे लड्डू काका, जेठालाल को हुआ दांत में दर्द। लड्डू काका देखिए क्या बोल रहे। दिख रहा है। मैं ठीक तो बोला दिख रहा है, बोल अभी देखो रहे क्या हैं बोलेगी दुख दया। रहा है, लेकिन दांत के दर्द की वजह से जीभ लपस जाती है तो दुख रहा है, इसके बदले बोले दिख रहा है। सोचिए कितना दर्द हो कितना रहा दर्द हो रहा होगा। है। अरे दिख दोनों की रहा जोड़ी है, बहुत ऐसा ही अच्छी बोला लगती है मैंने भाई। दया। वीडियो अच्छा तू लगे तो चुप लाइक करो। रहे।